أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا سورة النساء آية نمبر 136 محترم سامعین کرام اسلامی عقائد کی اصلاح سے متعلق جو سلسلہ شروع کیا گیا تھا اس کا آج دوسرا درس آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے اور آج کا درس ایمان کی تعریف ایمان سے متعلق متعدد علماء کرام اور مختلف افراد نے جو افکار پیش کیے ہیں اس کا تھوڑا سا خاکہ اور اسی طریقے سے ایمان کی راجح تعریف کے ساتھ ساتھ ایمان میں کمی اور زیادتی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی ہے اس پر تھوڑی سی گفتگو کی جائے گی۔ اس سلسلے میں ہمیں یہ سامنے رکھنا چاہیے کہ ایمان کی اہمیت ہر مسلمان کے لیے مسلم ہے، ایمان کی عظمت شان ہر مسلمان کے لیے مسلم ہے، اور اسی طریقے سے ایمان کے فوائد اور دنیا اور آخرت سے متعلق اس کے فوائد ہر مسلمان سے وابستہ ہیں، بلکہ اگر یہ کہا جائے کہ ایمان صحیح ایک ایسا فریضہ ہے جس کے بغیر کوئی مسلمان نہیں ہو سکتا تو یہ بنیادی مسئلہ ہے۔ اسی طریقے سے ایمان یہ دنیا میں جینے کے مقاصد میں سے ایک مقصد ہے، دنیا کے مطالب میں سے ایک مطلب ہے، اور یہ بنیادی ہدف ہے انسان کا اور مسلمان کا، اور اسی وجہ سے ہمیں ایک نیک اور پاکیزہ زندگی ملتی ہے۔ اگر انسان ایماندار نہیں ہے تو ایسی صورت میں وہ پاکیزہ زندگی اختیار نہیں کر سکتا، اس کو اگر دنیاوی آلائشوں سے، شر و فتن سے، دنیا کے اندر دھوکہ دھڑی سے اور دنیا کے اندر شدتوں سے اور ہر قسم کی مشکل سے نجات حاصل کرنی ہے تو اس کا یہی ایک واحد حل ہے کہ انسان اسلامی ایمانیات کو سمجھے اور اس کے مطابق چلے اور اس کے تقاضوں پر عمل کرے۔ اسی طریقے سے انسان کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ مستقل طور سے ایمان کی بنیادوں پر اور ایمان کے تقاضوں پر قائم و دائم رہے، ایسا نہ ہو کہ وقتی طور پر اپنے مفاد کے لحاظ سے وہ ایمانیات پر ایمان رکھتا ہے اور اس کے بعد جب آرام کے ایام آتے ہیں تو ایمان سے متعلق بے وفا ہو جاتا ہے اور ایمان کے تقاضوں کو چھوڑ دیتا ہے۔ یہ اس کی ذمہ داری کے خلاف ہے، ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم ایمان کا حق ادا کریں۔ تو یہ ایمان جو ہے اس سے متعلق میں تھوڑی سی گفتگو کروں گا۔ ایمان کی راجح تعریف یہ ہے، جیسا کہ علماء کرام نے کہا ہے کہ ایمان جو ہے یہ قول و عمل اور نیت کا نام ہے۔ انسان جو کچھ کہتا ہے وہ ایمان سے متعلق اس کو اپنی زبان سے کہنا ہے، اسی طریقے سے اس کے تقاضوں پر عمل کرنا ہے اور اپنے دل کے اندر اس کا یقین جازم رکھنا ہے، یہ ایمان کی تعریف ہے۔ ایمان کی اسی تعریف کو علماء کرام نے تین ارکان کے ذریعے سے ذکر کیا ہے۔ مثال کے طور پر اقرار بالقلب، دل سے اس بات کا اقرار کرنا کہ ہم اللہ رب العالمین پر اور دوسرے ایمانیات پر ایمان رکھتے ہیں۔ نطق باللسان، زبان سے ان ایمانیات کا اور ایمانیات کے تقاضوں کا اقرار کرنا۔ کوئی انسان صرف دل میں ایمان رکھ کے بیٹھے اور زبان سے اقرار اور اظہار نہ کرے تو وہ کامل مومن نہیں ہو سکتا۔
और इसका तीसरा रुकन है अमल बिल जवारह, जब इंसान दिल से ईमान ले आए और जबान से उसका इकरार कर ले तो आज़ाओ जवारह के जरिए से उस पर अमल करना यह भी उसकी बुनियादी जिम्मेदारी है। तो ईमान तीन चीजों के मजमूए का नाम है, इकरार बिल कल्ब दिल से इकरार करना, नुत्क बिल लिसान जबान से उसकी अदायगी करना और इकरार करना, और अमल बिल जवारह और आज़ाओ जवारह के जरिए से इंसान अमल करे, यह उसका तीसरा रुकन है। इस सिलसिले में मुख्तलिफ फिरकों और खास करके अहले कलाम यानी वो फिरके जो अपनी हवा परस्ती की बुनियाद पर दीन की तर्जमानी पेश करते हैं और जिन्होंने दलाइल की तौजीह नाजायज तरीकों से की है, जो लोग कुरान और सुन्नत का हक नहीं अदा करते, वो ईमान की तारीफ में कहीं ना कहीं गलती करते हैं। ईमान की तारीफ एक ऐसी तारीफ है जो अगर कुरान और सुन्नत के मुताबिक अदा की जाए, अंजाम दी जाए और उस पर यकीन रखा जाए तो मुकम्मल ईमान और मुकम्मल इस्लाम उसकी रोशनी में सही तरीके से पाकीजा अंदाज से चलता है। और अगर ईमान की तारीफ ही में इंसान गलती कर बैठे तो उसका पूरा इस्लाम पूरा ईमान कहीं ना कहीं मुतासिर होता है। इस वजह से हमको इन चीजों का ख्याल रखना चाहिए कि ईमान तीन चीजों के मजमूए का नाम है। इसके मद्दे मुकाबिल खवारिज ने ईमान में कमी और ज्यादती का इंकार किया है, जबकि अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं कि ईमान में कमी और ज्यादती होती है, जिसका तस्करा दलाइल की रोशनी में अभी आएगा। इसी वजह से साहिबे कबीरा यानी कबीरा गुनाह करने वाले के बारे में उनके दरमियान इख्तलाफ वाके हुआ और साहिबे कबीरा को वो लोग काफिर कहते हैं, कहते हैं कि जिसने गुनाह कबीरा कर लिया वो इस्लाम से खारिज है और काफिर है। इसी तरीके से मोतजिला कहते हैं कि साहिबे कबीरा यानी बड़े गुनाहों को अंजाम देने वाला न काफिर है और न मोमिन और मुसलमान है, बल्कि उसका एक दर्जा है जिसको मंजिला बैनल मंजिलतैन कहा जाता है, यानी वो ईमान और कुफर के दरमियान के एक दर्जे में है। यह मोतजिला का बातिल मौकिफ है। इसी तरह से मुर्जिया कहते हैं कि मुर्तकिबे कबीरा पर इर्तिदाद का हुक्म नहीं लगेगा, यानी उसको इस्लाम से खारिज नहीं माना जाएगा। ये इर्तिकाबे गुनाहे कबीरा ये महज गुनाह के काम में से एक काम है, लेकिन ईमान को ये लोग जामिद मानते हैं, यानी ईमान के अंदर कमी और ज्यादती नहीं होती। और उसके साथ साथ मुर्तकिबे कबीरा बड़े गुनाह को अंजाम देने वाले को नाकिसुल ईमान मानने के बजाय कामिलुल ईमान गर्दानते हैं, यानी वो बड़े गुनाह करता है उसके बावजूद उसका ईमान मुकम्मल है इनके एतिकाद के मुताबिक। इसी तरीके से जहमिया कहते हैं कि तस्दीक बिल कल्ब का नाम ईमान है, यानी दिल से इंसान तस्दीक कर दे यही काफी है, जबकि इसकी वजह से यह खराबी आती है कि दिल से तस्दीक तो शैतान और इबलीस ने भी की थी इस्लाम की, तो इसके मुताबिक अगर देखा जाए तो शैतान और इबलीस भी कामिल मोमिन होगा। तो खवारिज, मोतजिला, मुर्जिया, जहमिया ये चार फिरके ऐसे हैं जिन्होंने ईमान की तारीफ के बारे में गुमराही का अकीदा इख्तियार किया और उसके नतीजे में इस्लाम और ईमान के बेशुमार मसाइल में ये लोग गलतियां करते चले गए, क्योंकि जड़ इनकी कमजोर हो गई। और जड़ जहां कमजोर होती है उसके बाद निकलने वाले फल, निकलने वाली शाखें और उसके बाद आने वाले नताइज सारे के सारे मशकूक होते चले जाते हैं। इस सिलसिले में उलमाए अहनाफ ने भी गलती की है, ईमान में अमल बिल जवारह को ये लोग शामिल नहीं करते। उलमाए अहनाफ कहते हैं कि ईमान इकरार बिल कल्ब और नुत्क बिल लिसान का नाम है, जबान से इकरार और दिल को दिल के अंदर यकीन है तो इंसान का ईमान मुकम्मल होगा, और यही ईमान की तारीफ है। आमाल करने न करने से ईमान में कमी और ज्यादती नहीं होती, या दूसरे अल्फाज में यह कहें कि अहनाफ भी यही कहते हैं कि ईमान जामिद है, उसमें कमी और ज्यादती नहीं होती, अगरचे अहनाफ का मामला मुर्जिया की तरीके से गुमराह कुन नहीं है, दूसरे बहुत सारे मसाइल में ये उनसे मुमताज होते हैं,
लेकिन बहरहाल अहले सुन्नत वल जमात की मुखालफत करके इन्होंने ईमान के अंदर ईमान की तारीफ में गलतियां की हैं, जिसकी बुनियाद पर बहुत सारे आमाल और बहुत सारे शरई मसाइल में इनके यहां कोताहियां पाई जाती हैं। तो हमें यह समझना चाहिए कि ईमान क्या चीज है। ईमान में तीन अरकान आपके सामने बयान किए गए। एक तो बताया गया कि दिल से किसी चीज की तस्दीक करना। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, वलम्मा यदखुलिल ईमानु फी कुलूबिहिम। सूरह हुजरात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 8 नंबर आयत में फरमाया, जब ईमान उनके दिलों में दाखिल हो जाता है, यह इसकी दलील है। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल हशर में आयत नंबर 7 में इरशाद फरमाया, वलाकिन्नल्लाह हब्बब इलैकुमुल ईमान वज़य्यनहु फी कुलूबिकुम। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हारे लिए ईमान को पसंद फरमाया है और उसको तुम्हारे दिलों में मुज़य्यन कर दिया है। इसी तरीके से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अबू दाऊद की सही रिवायत है, अल्लामा अल्बानी ने सिलसिला सहीहा में इसको जिक्र किया है, फरमाया, या माशरा मन आमना बिलिसानिही वलम यदखुलिल ईमान इला कल्बिही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुखातब किया मुसलमानों को, ए वो लोगों, जिन लोगों ने ईमान को अपनी जबान से तस्लीम किया है, जबान से उसका इकरार किया है, लेकिन ईमान उनके दिलों में दाखिल नहीं हुआ है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह फरमान इस बात की दलील है कि ईमान दिल की तस्दीक और जबान के इकरार दोनों का नाम है। इसी तरीके से ईमान की तारीफ का दूसरा रुकन है नुत्क बिल लिसान, जबान के जरिए से इकरार करना। इसकी दलील सूरह बकरा की आयत नंबर 136 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, और कुरान मजीद में बेशुमार मकामात पर इस तरह के दलाइल मौजूद हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, कूलू आमन्ना बिल्लाही वमा उन्ज़िला इलैना। ए लोगों, कहो कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन पर ईमान लाए और जो कुछ हमारे ऊपर नाजिल किया गया है उस पर हम ईमान लाए। यहां कूलू, यह जो हुक्म दिया गया है कि तुम कहो अपनी जबान से, यह इस बात की दलील है कि जबान के जरिए से ईमान लाना ये ईमान के अरकान में से एक रुकन है। इसी तरीके से सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीस है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उमिरतु अन उकातिलन्नास हत्ता यकूलू ला इलाहा इल्लल्लाह। मुझको लोगों से किताल का हुक्म दिया गया है यहां तक कि वो अपनी जबान से कह दें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई माबूद हकीकी नहीं। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, सही बुखारी सही मुस्लिम की रिवायत है, अल ईमान बिदउन व सबउन शुअबा अव्वलुहा कौलु ला इलाहा इल्लल्लाह। ईमान के 70 से ज्यादा शोबे हैं और उसमें सबसे अफजल शोबा यह है कि इंसान कहे ला इलाहा इल्लल्लाह, जबान से कहे ला इलाहा इल्लल्लाह। और उसका सबसे छोटा दर्जा यह है कि इंसान रास्ते से किसी अजियत पहुंचाने वाली चीज को हटा दे। वल हया शुअबतुम मिनल ईमान, और हया करना ये ईमान की शाखों में से एक शाख है। इसी तरीके से ईमान का इकरार, हम ईमान का तीसरा रुकन जो है वो आज़ाओ जवारेह के जरिए से इस्लामी तालीमात पर अमल करना। इसकी दलील है अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, या अय्युहल्लज़ीन आमनू रुकऊ वस्जुदू वअबुदू रब्बकुम वफअलुल खैर लअल्लकुम तुफ्लिहून। सूरह हज की आयत नंबर 77 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, ए ईमान वालो, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए रुकू करो और सजदे करो और अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत करो, वफअलुल खैर, और खैर के कामों को अंजाम दो, लअल्लकुम तुफ्लिहून, हो सकता है कि तुम कामयाब हो जाओ। यहां पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आज़ाओ जवारह के जरिए से किए जाने वाले अमाल का तस्करा, रुकू और सुजूद और इबादात का और अफ़आल खैर का तस्करा किया है और फरमाया कि इसके नतीजे में तुम कामयाब हो जाओगे। ये इस बात की दलील है कि हमको आज़ाओ जवारह के जरिए से कामों को अंजाम देना है। इस सिलसिले में इस बात को भी यहां वाजह कर दिया जाए कि अमल बिल जवारह या अमल बिल अरकान या आज़ाओ जवारह के जरिए से अमाल को अंजाम देने से मुतालिक जिन लोगों ने इसको ईमान की तारीफ से खारिज किया है, उन लोगों ने कुरान मजीद और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर तावील तक की है और उसके तराजिम
और यहां तक कि उसके अंदर तहरीफ करके उसके तराजिम को बदल तक डाला है ताकि उनका मौकिफ मजबूत हो सके, जबकि ये सब का सब इस्लाम और इस्लामी तालीमात और इस्लामी अकायद और इस्लामी दलाइल के साथ खिलवाड़ है जो नाकाबिले बर्दाश्त है। इसी तरीके से ईमान में कमी और ज्यादती वाक़ होती है या नहीं होती, इस सिलसिले में सही बात यह है कि ईमान में कमी और ज्यादती होती है, जैसा कि इस सिलसिले में बहुत सारे दलाइल कुरान और सुन्नत के अंदर वारिद हुए हैं जिनका खुलासा यह है कि यजीद बिताअति वयनकुस बिलइसयान, कि ईमान इताअत के कामों से बढ़ता है और गुनाह के कामों से घटता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है फअम्मल्लज़ीना आमनु फज़ादतहुम ईमाना, सूरे तौबा की आयत नंबर 124 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया जो लोग ईमान लाए तो उनके ईमान में ज्यादती होती है। यहां ज्यादती की दलील बताई गई। इसी तरीके से यहया बिन सईद कत्तान रहमतुल्लाह अलैह जो मशहूर ताबई गुजरे हैं और मशहूर आलिम दीन हैं, तो कहते हैं कि मैं अपने साथियों में से मैं जिसको भी पा सका हूं, जिससे भी मुलाकात की है और जिन असाधिजा से मैं मिला हूं, वो सारे के सारे लोग सबका यही तरीका था कि ईमान जो है वो कमी और ज्यादती का नाम है, यानी ईमान में कमी और ज्यादती होती है। जैसा कि आप देखें इमाम हानी रहमतुल्लाह अलैह का ये फरमान है जो मसाइलुल इमाम अहमद बिन हंबल के अंदर मौजूद है, और इमाम ज़हबी रहमतुल्लाह अलैह सियर आलामुन नुबला के अंदर फरमाते हैं, इमाम सनानी रहमतुल्लाह अलैह भी इस सिलसिले में जिक्र करते हैं कि मैं 60 से जायद मशाइख और उलमाए किराम के साथ रहा और सबके पास मुझको यही मिला कि वो लोग कहते थे कि ईमान कौल अल अमल और नियत का नाम है और ईमान के अंदर ज्यादती और कमी होती है, जैसा कि लालकाई ने शरह उसूल एतिकाद के अंदर इसका तस्करा किया है। इमाम ज़हबी का कौल सियर आलामुन नुबला में, इमाम सनानी का कौल लालकाई की शरह उसूल एतिकाद में, इसी तरीके से इमाम अहमद बिन हंबल, इमाम बुखारी, इमाम इब्न जरीर तबरी, शेखुल इस्लाम अल्लामा इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह, इब्न अल-क़य्यिम उनके सारे के सारे शागिर्द, और इसी तरह से इमाम शाफई और बाज बड़े उलमा के कौल के मुताबिक 1000 से जायद उलमाए किराम से ये लोग मिले। सारे के सारे उलमा का मौकिफ ये था कि ईमान में कमी और ज्यादती होती है। इसी वजह से उलमाए किराम ने ईमान में कमी और ज्यादती पर इजमा नकल किया है कि ये एक ऐसा मसला है जिस पर उम्मत इस्लामिया का इजमा है। अब आइए हम कुछ दलाइल की रोशनी में ईमान की अहमियत को समझ लें। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है मन आमिल सालिहं मिन ज़करिन औ उन्था वहुवा मुमिनुन फलनुहियन्नहु हयातन तय्यिबा वलनज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यअमलून, जिसने आमाले सालिहा को अंजाम दिया चाहे वो मर्द हो या औरत हो, वो इस हालत में अंजाम दे कि वो ईमान वाला है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको बशारत दी है कि हम उसको नहायत बेहतर जिंदगी अता फरमाएंगे और उनके नेक अमाल का बदला भी उनको जरूर बजरूर देंगे। सूरह नहल की आयत नंबर 97। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वमन अराद अल आखिरता वसअ लहा सअयहा वहुवा मुमिन फउलाइका काना सअयुहुम मशकूरा, जिसका इरादा आखिरत का हो और जैसी कोशिश आखिरत के लिए की जानी चाहिए उसने उसकी कोशिश भी की हो और वो इंसान ईमान वाला भी हो, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया पस यही वो लोग हैं जिनकी कोशिशों की अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहां कदरदानी की जाएगी, उसका एहतराम किया जाएगा। यहां पर वसअ लहा सअयहा आयत का ये टुकड़ा इस बात की दलील है कि ईमान में कमी और ज्यादती होती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह कहफ में आयत नंबर 107 में इरशाद फरमाया इन्नल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सालिहाति कानत लहुम जन्नातुल फिरदौस नुज़ुला खालिदीन फीहा ला यबगूना अन्हा हिवला, जो लोग ईमान लाए और जिन लोगों ने आमाले सालिहा को अंजाम दिया उन लोगों के लिए अल फिरदौस के बागात की मेहमानी है, जो वहां हमेशा हमेशा रहेंगे, जिस जगह को बदलने का कभी उनके दिल में वहमो गुमान और इरादा भी ना होगा। सूरह कहफ में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया
ایمان کے ساتھ اعمال صالحہ کو عموماً قرآن مجید اور سنت رسول کے اندر ذکر کیا گیا ہے تاکید کے طور پر، اللہ رب العالمین ہم کو دونوں چیزوں کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی طریقے سے قرآن مجید اور سنت رسول کے بہت سارے دلائل ایسے ہیں جن دلائل کی بنیاد پر ہم کو ایمان کے 6 اصولوں یا 6 ارکان کا صحیح اندازہ ہوتا ہے۔ ایمان باللہ، اللہ رب العالمین پر ایمان، اس کے فرشتوں پر ایمان، اس کی کتابوں پر ایمان، اس کے رسولوں پر ایمان، یوم آخرت پر ایمان، اور تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان۔ یہ ارکان ایمان کے 6 رکن ہیں۔ ان چیزوں کی اہمیت کا اندازہ قرآن مجید اور سنت رسول سے بخوبی لگایا جا سکتا ہے۔ جو آیت کریمہ شروع میں آپ کے سامنے تلاوت کی گئی، اس میں اللہ رب العالمین کا فرمان ہے، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ، اے ایمان والو، ایمان میں مکمل طریقے سے داخل ہو جاؤ۔ ایمان والوں کو مخاطب کر کے ایمان میں مکمل طریقے سے داخل ہونے کا حکم دیا گیا، یہ اس بات کی واضح دلیل ہے کہ ہر ایمان والا مکمل ایمان کا حامل نہیں ہوتا، بلکہ اعمال صالحہ کر کے وہ مکمل ایمان میں داخل ہوتا ہے۔ جب اعمال صالحہ کر کے مکمل ایمان میں داخل ہوتا ہے اس آیت کریمہ کی روشنی میں، تو گویا وہ ایمان میں ناقص بھی ہوتا ہے اور اس کے ایمان میں زیادتی بھی ہوتی ہے۔ اعمال صالحہ کر کے انسان کے ایمان میں زیادتی ہوتی ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے فرمایا، اے ایمان والو، ایمان میں مکمل طریقے سے داخل ہو کر کے اللہ رب العالمین پر ایمان لے آؤ، اس کے رسولوں پر، اس کی کتابوں پر، جو کتابیں اس نے اپنے رسولوں پر نازل کیں، اور ان کتابوں پر ایمان لے آؤ جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے نازل کی گئیں، اور جو شخص اللہ رب العالمین کا انکار کرتا ہے، فرشتوں کا انکار کرتا ہے، اس کی کتابوں کا اور رسولوں کا اور یوم آخرت کا ایمان انکار کرتا ہے، فقط ضل ضلالا بعیدا، وہ بہت دور کی گمراہی میں پھنس گیا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا، لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکت والکتاب والنبیین، نیکی یہ نہیں ہے کہ تم اپنے چہروں کو مشرق و مغرب کی جانب پھیر لو، بلکہ نیکی یہ ہے کہ جو انسان اللہ رب العالمین پر، یوم آخرت پر، فرشتوں پر، کتابوں پر اور انبیاء پر ایمان لائے، وہ گویا نیکی کرنے والا ہے، یعنی ایمان کے تقاضوں کی تکمیل کرے۔ تو 5 ارکان کا تذکرہ یہاں کیا گیا، اور اللہ رب العالمین نے اِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرْ، کہ ہم نے ہر چیز کو ایک اندازے اور تقدیر کے مطابق پیدا کیا ہے، اس میں ارکان ایمان کے 6 رکن کا تذکرہ کر دیا گیا۔ اور صحیح مسلم کے اندر عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے مشہور حدیث میں، جو حدیث جبریل کے نام سے مشہور ہے، 40 نوویہ کی شرح میں اس کی شرح آ چکی ہے، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے ایمان کے بارے میں سوال کیا، تو آپ نے فرمایا، الایمان ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر وتؤمن بالقدر خیره وشره، کہ ایمان یہ ہے کہ تم اللہ رب العالمین پر ایمان لاؤ، فرشتوں پر ایمان لاؤ، کتابوں پر ایمان لاؤ، اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ، یوم آخرت پر، اور تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان لاؤ۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ تو یہ 6 اصول اور ضابطے ہیں جو ایمان کی تعریف، ایمان کی کمی اور زیادتی، تعریف میں پائے جانے والے اختلافات کی روشنی میں آپ کے سامنے پیش کیے گئے 6 اصول ہیں، عظیم اصول ہیں، جو ایمان کے مختلف ارکان ہیں، بلکہ یہ کہا جائے کہ ایمان ان 6 چیزوں کا دوسرا نام ہے، اور یہ 6 چیزیں ایک دوسرے سے اس طریقے سے لازم و ملزوم ہیں کہ ان میں سے کسی ایک چیز کو الگ کر دیا جائے تو ایمان ناقص ہوگا، اور ان میں سے کسی چیز کو کسی چیز سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ اس وجہ سے ایمان ان میں سے اگر بعض پر لایا جائے اور بعض کا انکار کیا جائے، تو ایسی صورت میں ہمارا ایمان ناقص ہوگا۔ اور اسی طریقے سے اگر ہم یہ کہیں کہ کسی نے بعض پر ایمان رکھا اور بعض کا انکار کرتا ہے، تو گویا وہ ایمان کے بعض ارکان کے سلسلے میں کافر ہے، اور اسلام سے اس کی بنیاد پر وہ خارج ہو سکتا ہے۔ اس وجہ سے ہم کو
इन छठों अरकान, इन छहों अरकान का मुकम्मल पासो लिहाज रखना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमको अरकान ईमान को समझने, ईमान की तारीफ को समझने, ईमान के अंदर कमी और ज्यादती जो होती है इस एतिकाद को बहाल करने और ईमान की तारीफ के राजह कौल को समझ करके ईमान के तकाजों पर चलने की तौफीक अता फरमाए। हम जब तक जिए तब तक इस्लाम पर जिए, जब हमारा खात्मा हो तो ईमान पर हो। अब अगले दर्स में इंशाअल्लाह अरकान ईमान को अलाहिदा अलाहिदा आपके सामने पेश किया जाएगा। वसल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि वसल्लम। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।